बुद्धिमान चिड़िया। एक कुत्ता था, उसे बहुत भूख लगी थी। वह भोजन की तलाश में निकल पड़ा। रास्ते में उसे मिट्टी में पड़ी हुई एक चिड़िया दिखाई दी। कुत्ता उसके पास आया और वह जैसे ही चिड़िया को खाने लगा, चिड़िया बोली, भाई कुत्ते, मैं अभी मिट्टी में सनी हुई हूँ, पहले मुझे धो लो फिर खा लेना। यह बात कुत्ते को सही लगी। वह चिड़िया को मुंह में दबाकर नदी तक ले गया। कुत्ते ने चिड़िया को नदी में धो लिया। जैसे ही वह चिड़िया को खाने लगा, चिड़िया बोली, भाई कुत्ते, भीगी चिड़िया को खाओगे क्या? पहले मुझे सुखा क्यों नहीं लेते? उसने चिड़िया को धूप में रख दिया। जैसे ही चिड़िया थोड़ी सूखी, उसके पंख खिल गए और वह फुर्र से उड़ गई। कुत्ता देखता ही रह गया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि मुसीबत के समय कभी घबराना नहीं चाहिए और बुद्धिमत्ता से काम लेना चाहिए। जैसे चिड़िया ने अपनी बुद्धि की सहायता से कुत्ते से अपनी जान बचा ली। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, और चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय।